Hello students, how are you? Once again, welcome to our channel Socio Genius. Friends, today we will read after a new chapter, that is Communication. It is the important chapter, and in this chapter we will discuss what are the different means or types of communication. But before starting this lesson, let me know, do you know the meaning of the word communication? I think it is not clear to you. So to explain you the meaning, I can say that communication in general means sharing your thought, feeling, expression, etc. Okay, so let's start our lesson. So how do you tell your friends what you are thinking? By talking to them, of course. When you want to talk to a friend, और आप अगर आपके फ्रेंड को कुछ बोलना चाहते हैं, then how can you say? You can say them by talking. बात करके आप बोल सकते हैं. And when they are not near to you, then what you will do? अगर आपके पास रहते हैं तो आप उनको बोल के बता सकते हैं. लेकिन अगर वो आपके पास नहीं रहते तो आप कैसे करेंगे? Now you will take the help of telephone or mobile. So letting someone know what you think, feel or know is communicating. So we communicate in a number of ways. जब आप उनको जिस तरीके से हो चाहे आप लिख के या फिर बोल के जिस तरीके से आप अपना एक्सप्रेशन अपना फीलिंग शेयर करते हैं, that is the way of communicating. Means you are communicating with others. So it can be in a number of ways. So first we will discuss about letters. How can we communicate through letters? So let's read. We use postcards, inner letters or inner letter cards and envelopes to send letters to people in our country. So inside our country we can express through postcards, inner letters or envelopes. And we send this to the people to whom we want to communicate. When we send a letter to someone in another country, we use an aerogram or an envelope. जब हम हमारे country के अंदर use बात करना चाहते हैं या फिर कुछ express करना चाहते हैं, अपने friends को या relatives को कुछ बताना चाहते हैं, तो हम लोग किसका help लेते हैं? Neither postcard, inland letter, envelope इस सब का लेते हैं. लेकिन outside country, जो हमारे फॉरेन कंट्री के जो दोस्त हैं तुम लोगों का, उनके साथ अगर आप कुछ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, देन वी यूज एरोग्राम और एन एनवेलप. सो वी यूज एनवेलप्स टू सेंड कार्ड्स एज वेल एंड वी कैन ऑल्सो सेंड कार्ड्स थ्रू द एनवेलप्स. सो व्हेन वी सेंड अ लेटर, वी मस्ट मेक श्योर इट हैज अ स्टैम्प ऑफ द राइट वैल्यू और प्राइस. तो खाली तो हम लोग एनवेलप में लिख के भेज देने से नहीं होगा, उसमें आपको आप जैसे पिक्चर में दिया है आप देख सकते हैं, छोटा सा जो राइट साइड में आपका उसको बोलते हैं स्टैम्प बोलते हैं उसको, तो उसको राइट जितना अमाउंट जितना पैसे का ज़रूरत पड़ता है उसी हिसाब से उसका वेट के हिसाब से हम लोगों को उतने पैसे का स्टैम्प लगाना पड़ता है. आप देख सकते हैं जैसे पिक्चर में मैं हाईलाइट कर रही हूँ स्टैम्प. तो दे नीड द राइट वैल्यू ऑफ स्टैम्प. So we must also write the address and the PIN number. That means PIN code. Clearly, that means जिसको हम लोग बोलते हैं postal index number. It is the full form of PIN. PIN. And every big post office in our country has its own 6-digit PIN code. This PIN code has 6-digit numbers. When we write the PIN code, it becomes easy for the people at our post office to send the letters to the right post office. So it is the PIN code which helps to identify the location as well as the post office where to send the letter or to the area. So when what happens to letters after we post them? कभी आप सोचेंगे अगर हम लोग देखिए आप पिक्चर में लेफ्ट साइड पिक्चर में जैसे एक ओल्ड मैन लेटर पोस्ट कर रहे हैं,
हम तो लड़के लेटर को लेटर बॉक्स में डाल देते हैं। कभी आप सोचे उसके बाद क्या होता है? नहीं ना, आज पढ़ेंगे। जब हम लेटर पोस्ट करते हैं तो उसके बाद क्या होता है? अ पोस्टमैन कलेक्ट्स देम फ्रॉम द लेटर बॉक्सेस एंड टेक देम टू द नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस। आप देखिए पिक्चर में फर्स्ट ओल्ड पर्सन एक लेटर डाले हैं, सेकेंड में आप देख सकते हैं पोस्टमैन कैसे आके यहाँ से लेटर्स पार्सल सब कलेक्ट कर रहे हैं। एंड कलेक्ट देम फ्रॉम लेटर बॉक्सेस एंड टेक देम टू द नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस। कलेक्ट करके वो क्या करते हैं ना, नियर बाय में जो पोस्ट ऑफिस है वहाँ पे लेके जाते हैं। ऑल द लेटर्स आर सॉर्टेड इन द पोस्ट ऑफिस अकॉर्डिंग टू वेयर दे हैव टू गो। उसके बाद देखिए थर्ड स्टेप में वो क्या करते हैं ना, लेटर को सेटिंग करते हैं, अलग अलग जो एरिया वाइज उसको कट करके अलग अलग करके रखा जाता है। देन दे आर पुट इन टू बैग्स एंड सेंड टू रेलवे स्टेशंस और एयरपोर्ट्स इन पोस्टल वैन। उसके बाद उसको सॉर्टिंग करने के बाद एरिया वाइज उसको रेलवे स्टेशन में हो या फिर एयरपोर्ट को भेजा जाता है थ्रू द पोस्टल वैन्स। सो लेटर्स दैट कम टू टाउन बाय ट्रेन और प्लेन आर टेकन टू पोस्ट ऑफिसेस बाय पोस्टल वैन्स। फ्रॉम देयर पोस्टमैन कैरी द लेटर टू द पीपल्स हाउस। देन वेन वी वॉन्ट अ लेटर टू रीच समवन वेरी क्विकली वी कैन सेंड इट बाई स्पीड पोस्ट। कभी कभी क्या होता है ना, हम लोग चाहते हैं कि वो लेटर जाके जल्दी पहुंच जाए, तो उसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ता है ना, स्पीड पोस्ट का इस्तेमाल करना पड़ता है। वी कैन ऑल्सो सेंड इट थ्रू अ कोरियर। और इसके सिवा हम लोग कोरियर का भी हेल्प ले सकते हैं। तो ए कोरियर इज ए पर्सन और ए कंपनी दैट टेक्स लेटर एंड पार्सल्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। दिस इज द वर्क ऑफ ए कोरियर। टू सेंड ए लेटर बाई स्पीड पोस्ट वी हैव टू गो टू पोस्ट ऑफिस। टू सेंड वन बाई कोरियर वी कैन गो टू एनी पोस्ट ऑफिस दैट ऑफर्स कोरियर सर्विस। तो इफ वी वॉन्ट टू सेंड द पार्सल्स और लेटर्स थ्रू कोरियर वी हैव टू टेक द हेल्प ऑफ कोरियर ऑफिस एंड ऑल्सो द कोरियर सर्विस। लेटर्स में टेक अ फ्यू डेज टू रीच इवन बाय स्पीड पोस्ट और कोरियर। लेटर्स पहुंचने के लिए कभी कभी फ्यू डेज भी लग जाता है, आइदर थ्रू स्पीड पोस्ट और थ्रू कोरियर। सो दिस डेज पीपल प्रीफर टू यूज फोन और कंप्यूटर्स टू सेंड मैसेजेस। तो ये सब से बचने के लिए आजकल क्या होता है ना, हम लोग हेल्प ले रहे हैं, दैट इज कंप्यूटर एज वेल एज फोन्स, बी दैट लैंड फोन और मोबाइल। सच मैसेज रीड मच फास्टर इन अ फ्यू सेकेंड्स ओनली। तो कुछ मैसेज भेजते हैं या फिर कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं तो इट कैन बी डन थ्रू दिस कंप्यूटर और मोबाइल फोन्स और लैंड फोन्स। तो इट टेक्स वेरी फ्यू टाइम। देन वी विल डिस्कस अबाउट टेलीफोन एंड फैक्स। स्पीकिंग ऑन ए टेलीफोन इज क्विकेस्ट वे ऑफ कम्युनिकेटिंग। तो एज वी हैव डिस्कस दैट स्पीकिंग इन टेलीफोन इट इज द वेरी इट टेक्स वेरी लिटिल टाइम, दैट मीन्स क्विकेस्ट वे ऑफ कम्युनिकेटिंग और कम्युनिकेशन। आवर वॉइस इज कैरिड अलॉन्ग टेलीफोन वायर्स टू अ पर्सन ऑन द अदर साइड ऑफ द लाइन। तो इस दिस कैन बी डन थ्रू वायर्स। जो वेन वी आर टॉकिंग ऑफ लैंडलाइन फोन देन वी टेक द हेल्प ऑफ वायर्स। तो द फोन्स दैट आर कनेक्टेड टू वायर्स आर कॉल्ड लैंडलाइन फोन्स। सेल फोन और मोबाइल फोन्स आर नॉट कनेक्टेड टू वायर्स। तो सेल फोन एंड मोबाइल्स दे आर नॉट कनेक्टेड विथ एनी टाइप ऑफ वायर्स। वी कैन टेक देम एनी वेयर। सो दे आर मूवेबल, दे कैन बी टेकन फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एंड वी कैन यूज देम टू सेंड मैसेज क्विकली एंड इजिली टू द शॉर्ट मैसेज सर्विस, जिसको हम लोग बोलते हैं SMS। वी कैन ऑल्सो सेंड मैसेज क्विकली बाय फैक्स। इसको छोड़ के हम लोग फैक्स मशीन में भी मैसेज क्विकली सेंड कर सकते हैं। और फैक्स मशीन कॉपीज मैसेज एंड इवन पिक्चर्स एंड सेंड देम अलॉन्ग टेलीफोन लाइन्स। इट इज ऑल्सो वर्क टू टेलीफोन लाइन्स एंड इट सेंड्स कॉपी ऑफ मैसेज पिक्चर्स एक्सेट्रा। द फैक्स मशीन एट द अदर एंड ऑफ द लाइन प्रिंट्स दिस आउट, देन इट ऑल्सो प्रिंट आउट दिस थिंग्स। देन वील डिस्कस अबाउट कंप्यूटर एंड स्मार्टफोन। कंप्यूटर्स हैव मेड कम्युनिकेटिंग विथ पीपुल अ लॉट इजियर। Nowadays, we are having the computer facilities
एंड इट मेक्स द लाइफ ऑफ पीपल मोर इजियर. वी कैन यूज देम टू सेंड ईमेल्स, जिसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक मेल्स, टू पीपल लिविंग एनी वेयर इन द वर्ल्ड. वी कैन टॉक थ्रू दिस ईमेल और इंटरनेट टू द विच आर कनेक्टेड थ्रू द कंप्यूटर एंड इट कैन बी यूज थ्रू आउट द वर्ल्ड. वी कैन इवन सेंड फोटोग्राफ्स, वॉइस रिकॉर्डिंग एंड वीडियोज विथ एन ई मेल. So we usually send emails through the internet. The internet helps us to send the email. The internet or the net is a worldwide system of connected computers. We can learn about sports, films, music, art, books, places and many other things on the internet. So this internet helps us to know many things like sports, films, music, art, different places, etc. So these days, many mobile phones work like small computers. Nowadays, we are using the mobile phones, which is just like a mini computer. Such phones are called smartphones. We can use these phones to connect to the internet also. We can use computers and smartphones to make video calls. We can, हम लोग उसमें chat भी कर सकते हैं, voice call भी कर सकते हैं. So video call allows us to see the person we are talking to. एक साथ हम लोग person को देख सकते हैं और साथ साथ उनके साथ बात भी कर सकते हैं. So this is about your computers and smartphones. Lastly, we will discuss about mass communication. So before starting this, we should know what is the meaning of mass communication. Mass communication means communicating to a group of people at a time. So sending a message to a large number of people is called mass communication. It is the mass communication through which we can send the message to a large number of group. Newspaper, radio and television are some means of mass communication. We can communicate to a group through the newspapers, radio and televisions. People living in different areas get to read the same news through the newspapers. So same news can be read by many people throughout the world through the newspaper. They also get to hear the news on the radio and watch it on television also. Means TV पे हम लोग भी उसको देख सकते हैं. People can listen to music on the radio. Radio में भी हम लोग music सुन सकते हैं. They can watch cartoons, films or matches on television. Television में देख सकते हैं, radio में सुन सकते हैं. During storms and floods, important messages are sent out through the radio and television. जब स्टॉर्म आ जाता है या फिर बाढ़ आ जाता है तो उस टाइम में क्या होता है ना, हम लोग मैसेज भी देख सकते हैं और रेडियो से भी उनका न्यूज़ हम लोगों को मिल सकता है. तो दिस इज ऑल अबाउट योर चैप्टर कम्युनिकेशन. आई थिंक दिस लेसन इज क्लियर टू यू. इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी विदाउट एनी हेजिटेशन इन द कमेंट बॉक्स. सो वी विल डिस्कस अबाउट द main points of this chapter, or we can say it is the summary of this lesson. So let's start. To communicate means to let someone know something. We communicate by talking, writing letters, speaking on the telephone and so on. Cell phones can be used to send messages quickly through the short message service, or jisko hum log bolte hain SMS. We can use computers and smartphones to send emails to people living anywhere in the world. We can also send photographs and videos and make video calls also. Sending a message to a large number of people is mass communication. So mass communication means communicating to a group or to a mass. So this is all about your chapter. Now we will discuss about the meaning of some new words. So first one is your fax. Fax means the copy of message sent through telephone lines. Secondly, that is internet, which means a worldwide system of connected computers, and it is also called the net. Thirdly, email means electronic mail, the mail sent from one electronic device such as computer to another. So this is the meaning of the new words. So in between these, there are some difficult words for you which are highlighted in this lesson. So your task is to learn all these difficult words. So if you like this video, then don't forget to subscribe our channel.
Link to the exercise question answers and the chapter is given in the description below. Thank you for watching.